मेरी चैनल में आपका स्वागत है, मेरा चैनल यदि आपको पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब तर सेयर करें आज मैं आपको एक कवीता सुनाने जा रही हूँ जिसका स्रिशक है जासी की राने सिंघासन हिल उठे, सिंघासन हिल उठे, राजबंसों ने ब्रिकुटी तानी थी बूढे भारत में भी, बूढे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी संसंतावन में वस्त तन्वार पुरानी थी बुन्देले हरवोलों के मुँ हमने सुली कहानी थी, खूब लड़ी मरदानी वह तो चांसी वाली रानी थी कानपूर के नाना की मुँ बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मी बाई नाम, पिता की वह संतावन अकेली थी नाना के संग पढ़ती थी, नाना के संग पढ़ती थी, नाना के संग खेली थी, बर्ची, ढाल, कृपाल, कटारी, उसकी यही सहेली थी वीर सिवाजी की गाथाएं उसको याद जवानी थी बुन्देले हरवोलों के मुं हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मरदानी वह तो जहासी वाली रानी थी लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्विमवीरता की कवतार देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार नकली युध विह की रचना और खेलना खूब सिकार शैन घेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उनके प्रिय खिलवाड महाराष्ट कुल देवी उनकी भी आराध्य भवानी थी बुन्देले हर वोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो छांसी वाली रानी थी कोई वीरता की वैभों के साथ सगाई छांसी में व्या हुआ रानी बनाई लक्षमी बाई छांसी में राजमहल में बजी बधाई खुस्या छांसी में सुभट बुन्देलों की विरुदा वली सी वह आई जांसी में चित्रा ने अर्जुन को पाया सिव से मिली भवानी थी बुन्देले हर बोलो के मुं हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो छांसी वाली रानी थी उदित हुआ शावभाग्य मुदित महलों में उज्याली छाई किन्तु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई तीर चलाने वाले कर में उसे चूणिया कब भाई रानी विध्वा हुई हाई विधी को भी नहीं दयाई निशनतान मरे राजा जी रानी शोक समानी थी बुन्देले हर वोलों के मुं हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी बुझा दीप जासी का अज तब डल होजी मन में हर्शाय राज्य हडब करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया फोरन फोजें भेज दुर्ग पर अपना जंडा फहराया लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य जासी आया अश्टुपुर्ण रानी ने देखा जासी हुई विरानी थी बुन्देले हर वोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो चासी वाली रानी थी विने नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया वे पारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया डलहौजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया राजाओं नवबाबों को भी उसने पैरो ठुकराया रानी दासी बनी बनी यह दासी अब महरानी थी बुन्देले हर वोलो के मु हमने शुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी छीनी राजधानी दहली की लिया लखनो बातो बात कैद पेश्वा था बिठुर में हुआ नागपूर का भी घात उदैपूर तंजोर सतारा करनाटक की कौन विशाद छपकी सिंग पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था बच्र निपात बंगाले मद्रास आदी की भी तो यही कहानी थी बुंदेले हर बोलो के मों हमने सुली कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी रनी रोई रनिवाशों में बेगम गम में थी बेजार उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकते के बाजार सरे आम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार नागपूर के जेवर ले लो लखनो के लो नौलखा हार यो परदे के इज़्यत पर देशी की हाथ बिकानी थी बुन्देले हर वोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी कुटियों में थी विशम वेदना महलों में आहत अपमान वीर शैनिकों के मन में था अपने पुर्खों का अभिमान नाना धुंद पंत से स्पेशवा जुट रहा था सब शामान बहिन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आवान हुआ यग्य प्रारंब उन्हे तो सोय जोती जगानी थी बुंदेले हर वोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी बहतो जासी वाडिरानी थी लोने दी आग छोपडीने ज्वाला सुलगाई थी यश्वत अंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी जासी चेती दिल्ली चेती लखनो लपेटे लपटे चाई थी मेरटकानपूर पटनाने भारी धूम मचाई थी जबलपूर कोलापूर में भी कुछ हल्चर पुकसानी थी बुंदेले हर वोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वहतो जासी की रानी थी इस स्वतंत्रता महायग्य में कई वीरवर आये काम नाना धुंदपंत तातिया चतुर अंजिमुला सरनाम एहमद साह मौलवी भाकूर कुवर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिन के नाम लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुरवानी थी बुंदेले हर वोलो के मू हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वहतो जहासी वाली रानी थी की काथा छोड़ चले हम जहासी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्ष्मी बाई मरद बनी मरदानों में लेटिनेंट वोकर आ पहुँचा आगे बढ़ा जवानों में रानी ने तलवार खीचली हुआ द्वंद आश्मानों में चकमी होकर वोकर भागा उसे अजब हैरानी थी बुंदेले हर वोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वहतो जहासी वाली रानी थी रानी बढ़ी कालपी आई कर सोर मील निरंतर पार घोड़ा ठककर गिरा भुमी पर गया स्वर्ग ततकाल सिधार यमुनातट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार विजही रानी आगे चल दी खिया ग्वालियर पर अधिकार अंग्रेजों के मित्शिंगिया ने छोड़ी राजधानी थी बुंदेले हर वोलो के मु हमने सुनी कहानी थी खोब लड़ी मरदानी वह तो छासी वाली रानी थी विजह मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी उनके अपने सबके जनरल स्मित सम्मुक था उसने मू की खाई थी काना और मंदरा सक्या रानी के संग आई थी युद्ध छेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी पर पीछे यू रोज आ गया हाई गिरी अब रानी थी बुन्देले हर वोलो के मु हमने सुनी कहाने थी खोब लड़ी मरदानी वह तो छासी वाली रानी थी रानी मार काटकर चलती बनी शैन के पार किंतु सामने लाला आया था यह संकट विशत आपार घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था इतने में आ गये शवार रानी एक सत्रु बहु तेरे होंगे होने लगे बार पर वार घायल होकर गिरी शिंगनी उसे वीर गती पानी थी बुन्देले हर बोलो के मूं हमने शुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी पाली रानी थी गए सिधार चिता अब उनकी दिव्व सवारी थी मिला तेज से तेज तेज की वह सच्छी अधिकारी थी अभी उम्र कुल तेज की थी मनुज नहीं अवतारी थी हमको जीवित करने आई वह स्वतंत्रता नारी थी दिखा पाई पत सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी बुन्देले हर बोलो के मूं हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी याद रहेंगे रखेंगे हम कितग्य भारत वासी यह तेरा बलिदान जगावेगा श्वतंत्रता अविनासी होवे चुप इतिहास होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फासी हो मत्द माती विजय मिटाते गोलों से चाहे जहासी तेरा समारक तु ही होगी तु खुद अमिट निसानी थी बुन्देले हर वोलों के मू हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मरदानी वह तो ज़ासी बाली रानी थी यह कविता सुबद्रा कुमारी चवान ने लिखा है और यह मुकुल से दिया गया है सविता सुनने के लिए धन्यवाद